मॉर्निंग गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो बोलना पड़ता है गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो गाइस कल का दिन तो हम लोग पूरा सफ़र करके आ गए थे बेंगलोर, और फिर यहाँ पे पूरे 4 से 5 घंटे हम लोग सफ़र किए थे। तो फिर उसके बाद हम लोग डॉर्मेट्री लेकर के सो गए थे। अब सुबह जा रहे हैं बीच पे। अब देखें फिर वहाँ से हम अपना बस चेंज कर बस लेंगे, इसके बाद फिर निकलेंगे बीच के लिए। बाकी आज है 15 अगस्त, तो सभी को इंडिपेंडेंस डे की हार्दिक शुभकामनाएं। और बाकी इधर इतना धूप हो चुका है, सुबह सुबह बहुत ज़्यादा धूप हो चुका है। तो चलिए चलते हैं बीच अपना बस के लिए। बस देखें कहाँ से मिलता है हम लोग के लिए। तो गाइस अब हम निकल चुके हैं। हम लोग अब बस से उतर चुके हैं। आधा घंटे वहाँ वेट करने के बाद हम लोग को बस मिला। फिर अब हम जा रहे हैं बीच पे। अभी देखिए सामने कुछ दिख तो नहीं रहा है, लेकिन यही रास्ता दिखा रहा है गूगल मैप में। अभी हम लोग नाश्ता भी नहीं किए हैं, कुछ भी देखे उधर कुछ मिलता है कि नहीं खाने के लिए। कुछ मिलेगा तो खा लेंगे, नहीं खाएंगे तो बस वैसे ही समुद्र का पानी पी के जिए रहेंगे। आज का दिन भर उसी पे रहेंगे, भले उसी कदम जीव भी याद तो राजन सबसे ज़्यादा एक्साइटेड है मैं नहीं है। नाश्ता तो कर रहे, लेकिन इतना बारिश हो रहा है क्या बताएं। जैसे अभी हम लोग बीच पे पहुँचे हैं, देखिए कितना तेज़ बारिश हो रहा है। इधर एक छोटे से टी स्टॉल पे रुके हैं, जूस स्टॉल पे, और बारिश देखिए कैसा हो रहा है। लगता है हम लोग बीच पे नहीं घूम पाएंगे। देखिए क्या होता है, अभी बारिश कब बंद होगा कब नहीं, क्या पता, क्या मालूम। तो फाइनली गाइज हम समुंदर के सामने पहुंच गए हैं, और मेरे सामने जो दृश्य दिख रहा है ना, मैं उसको बता नहीं सकता कि क्या है। पहली बार समुंदर देख रहा हूँ ना ज़िंदगी में, क्या करें, गरीब लोग हैं। आपको दिखाएं घटला ना बता दे। देखिए ये है समंदर, पानी घटला ना अभी घर जाना इधर एंट्री बंद है। समंदर देखिए दोस्तों, देखिए बहुत तगड़ा लहर मार रहा है, इसको बोलते हैं समंदर। आयो बाप रे गाइस, अब थोड़ा फीलिंग अच्छा आ रहा है समुंदर देखने के बाद। हम चलते हैं उधर, एक बीच है उधर चलते हैं। इधर तो अभी बंद किया है जाने के लिए, अभी अलाउ नहीं किया है। गाइस समंदर गाइस। अरे यार इतना धूप हो गया इधर पे, और जौन जौन लहर मारा था कि समझ में आता का करी हमने। और कब तो जाए देता ना बहन लहर एक लगवा, अब करी तो हमने का करी। यहाँ देना, यहाँ सिंगल लोग के ख़त्म कहानी बा। यहाँ जे डबल बा कपल बा, अपन लवर लेके आवा तब मज़ा लेता। अरे हमने भाई पगलंग की तरह 6 मिला चल दिया है। अब का करी हमने, हाँ घाम लगा देखा था, गमछा लगा ले भाई। अब यहाँ रहक मैं नहीं करता, समुंदर एक समुंदर सर्व का देखा है हमने, जी को काल की तरह लगा था। अब कहीं जा भी नहीं सकी थी इधर से उधर।
ऊँट और घोड़ा का सवारी बदे यहाँ दौड़त है, लेकिन कोनो कुछ होता नहीं बा। जब आगे अलाउ करता नहीं बन जाए तुरंत ही तो सब पनिया के लगवा जाता है तो तुरंत सीटी मार लगता है का करी। देखा वहाँ कहीं कौन गड्ढा खाना था बलिया में लगातार हुआ खो जाता केकड़ा यहाँ कहाँ मिली है। हमको यहाँ पे एक जहाज दिखा है, बहुत बड़ा है वो, जो कि समुद्र से बड़ा है, स्पोर्ट वाला है। आपको दिखाते हैं, देखिए वो जा रहा है, समुद्र से बड़ा है। रिजॉर्ट नहीं, गोवा वाला बीच है, देखिए ये गोवा वाला बीच है। तो बहुत दूर है क्योंकि इधर ही बगल में जो मैंगलोर का पोर्ट बंदर का है ना, वो हमारे बगल में ही है। गोवा वाला बीच है। अब देखिए वो निकल रहा है इधर के लिए। से गोवा के गाइस अब तो यहाँ हम घूम लिए, कुछ मज़ा नहीं है यहाँ पे, बस केवल नाम का बीच है, ये काम का बीच नहीं है ये। अब हम लोग जा रहे हैं उड़पी के लिए जा रहे हैं। अब यहाँ से 50 मीटर दूर उड़पी है, उड़पी फिर जाएंगे वहाँ, अगर देखें अच्छा व्यवस्था रहता तो वहाँ पर स्नान करेंगे, नहीं तो फिर नहीं, फिर उसके बाद चले जाएंगे रूम पर। बाकी देख लीजिए बीच कुछ खास नहीं, बहुत ही इतना मना कर रहे हैं, इतना मना कर रहे हैं कहीं भी जाने लगे, इतना लहर बहुत ज़्यादा हो रहा है अभी इस टाइम, देख रहे हैं। घूमे उतना खास मज़ा नहीं आया। अब जा रहे हैं हम लोग उड़पी के लिए, निकल रहे हैं। 1 घंटे का रास्ता, 1 घंटे सवा घंटे का हमको लगेगा जाने के लिए यहाँ से उड़पी। अगर सही टाइम पे अगर बस मिल गया तो 1 घंटे पहुँच जाएंगे। उसके बाद फिर वहाँ का बीच बहुत फेमस है, अच्छा है। गाइस जाते थे हम लोग, मैं एक टोपी ले लिया हूँ जो कि हम लोग यहाँ से घूमने निकलने के बाद लिए हैं। अब जा रहे हैं दूसरे बीच, हमको वहाँ पे ये काम देगा। फाइनली गाइस हम लोग उड़पी पहुँच चुके हैं और बीच पर भी आ गए हैं। बीच ये वहाँ से कम लाख गुना बड़े हैं, लेकिन ये जो पानी का लहर है ना बहुत ज़्यादा, पास से जाके मालूम पड़ेगा बहुत यार। हम लोग बस में ट्रेवल बहुत ज़्यादा करती है। देखिए उधर गांधी जी का स्टैचू, सामने है समुंदर। लगता है यहाँ पर भी नहाने का प्लान कैंसिल तो नहीं कर सकते। पानी का लहर बहुत ज़्यादा है और सारे आगे जाली भी घेर दिए हैं। 1% नहीं जा सकते उधर से। ये गोवा का बीच, और सॉरी गोवा का नहीं, उड़पी का बीच। यहाँ से उधर तक पानी बढ़े की वजह से लम्बू ना है। देखिए गाइस यहाँ का बीच कुछ ऐसा है। यहाँ पे तो पब्लिक है और उधर आगे, उधर तो नेट से बैरिकेडिंग कर दिया है, नेट जाल से। इधर तो कुछ नहीं है, इधर तक मतलब नीचे थोड़ा जाता है, लेकिन पुलिस वाला पूरा एकदम कंटिन्यू देख रहा है। गाइस यहाँ आने का कोई मतलब नहीं, यहाँ भी वही सेम प्रॉब्लम है। हमको इस सीजन में इधर आना ही नहीं चाहिए था। क्या करें यार, हम लोग बहुत पछता रहे हैं। नहाने को मिलेगा ही नहीं तो फिर क्या, घूमने से क्या फ़ायदा समुंदर देखने से। बस थोड़ा सा पानी बैठ के देखो, सब लोग पागल की तरह देख रहे हैं, इधर भी उधर भी। बताइए इतनी ऊंची ऊंची लहरें हैं। अब जो यहाँ की प्रशासन है वो अलाउ नहीं कर रही यहाँ पे जाने के लिए। ये सब लहरें देख लीजिए कितना है, और बहुत, और ये सभी लहरें बहुत डेंजर बन रही हैं। और वहाँ पे देखिए थोड़ा दूर पे बहुत से लोग हैं जो कि एकदम विदाउट परमिशन वहाँ पे हैं। वहाँ पे देखे वो कोई चला गया है प्रशासन वाला, इसलिए सभी देखो अब पीछे वो लोग हट रहे हैं।
क्या करें यार, हम लोग का फालतू समय हम लोग बर्बाद कर दिए ट्रिप में, कोई फायदा नहीं हुआ। गाइस देखिए, हम लोग वहाँ से दूसरी लोकेशन पे आए हैं। यहाँ पे तो कोई रोक टोक नहीं है, लेकिन कोई जिम्मेवारी भी नहीं अगर कुछ हो गया तो। देखिए अजय उधर है, राजन, सतीश और हम दो लोग भी अभी तक इधर ही है। अभी तक जब से मैं आया हूँ, वहाँ बेंगलुरु भी था तो वहाँ पे भी अभी तक मैं समुद्र का पानी भी टच नहीं किया हूँ अभी तक। सोचिए मैं कैसे रह गया यार, समुद्र देखने का इतना लालसा था, लेकिन फिर भी सब लोग देखिए उधर समुद्र में वो कर रहे हैं। यहाँ पे मज़ा है कुछ थोड़ा सा। देखिए गाइस, फाइनली मैं समुद्र का पानी टच कर लिया हूँ। ये मेरे लिए बहुत बड़ा उपलब्धि है। तो गाइस अब थोड़ा मज़ा अच्छा लग रहा है। देख ना यार, ना करो सर, ना कर। सब लोग मज़ा ले रहे हैं। पानी आया आया आया। अरे यार का छपिया था, मतलब कुमार भेज था जा राजन। अरे आज तो बहावत है, ये बहा रहा है हमको। एक तो यार वो परेशान कर दे रहा है सारम बजा बजा करके। अब देखिए क्या होता है। चला देखिए गाइस, इसमें लोग मछली पकड़ रहे हैं, मछुआरे लोग बस जाल खींच रहे हैं। देखते हैं इसमें कितना मछली आता है, मालूम पड़ेगा जब थोड़ा बाहर और निकलेगा तब। अभी पता नहीं कहाँ तक है, इसमें जाल पता नहीं चल रहा है। दोनों साइड से तो निकाल रहे हैं, इधर भी निकाल रहे हैं, इधर से भी खींच रहे हैं और इधर से भी खींच रहे हैं। देखिए गाइस, जाल निकलने वाला है और देखो ऊपर में कितना पंछी मंडरा रहे हैं मछली खाने के लिए, लेकिन अभी तक एक भी मछली हम लोग को दिख नहीं रहा है। फाइनली गाइस, हमको सारन मिल गया जो हो मैं बोलता था। यहाँ पे काम करने के लिए मिल गया। अब देखिए मैं इसको ले लिया, अब कोई बजाने वाला नहीं है। आदमी यही था बजाने वाला, अब ये हमारा दोस्त बन चुका है और ये माइक हमारे पास आ गया है। अब कोई नहीं बजाएगा। एक बार मैं ट्राई कर रहा हूँ। गाइस हम लोग वहाँ 20 से कम 2 किलोमीटर इधर चल के आए हैं। यहाँ पे एकदम सुकून है, बहुत अच्छा सा। इधर पे कोई रोक टोक नहीं, आराम से आइए, अपना पानी में खड़े होइए, कोई दिक्कत नहीं। देखिए हम लोग यहाँ पे आराम से टहल रहे हैं। और बाकी हाँ, यहाँ पे देखिए थोड़ा अच्छा भी जो लहर है वो भी अच्छा, और पानी एकदम साफ है। इधर भी गंदा, उधर गंदा पानी इधर नहीं आ रहा है। देखो उधर मस्ती कर रहा है वो लोग। लोग स्नान चालू अपना चालू कर दिए नहाने के। देखे उधर 3 लोग नहा, 2 लोग नहा रहे हैं। इधर हम लोग का भी मन कर रहा है, लेकिन क्या करें, एक उधर से दौड़ते दौड़ते आ रहा है। देखिए मुन्ना हटिया एक्सप्रेस।
मोबाइल भी स्विच ऑफ होने वाला है, 8% बचा है। देखिए अब क्या करें, इतने भी जो जितना ब्लॉग बनेगा उतना बना लेंगे। खूब नहा रहे हैं देखिए समुंदर में गाइस। लास्ट में हम लोग जाके स्नान कर लिए, समुंदर में नहा लिए। अब वहाँ से नहा करके अब जा रहे हैं जहाँ पे मेन बीच है, वहाँ पे जा रहे हैं। देखिए एकदम रात भी हो गया है और सभी लोग इधर से आ रहे हैं। अब हम देखिए चलते हैं बसें, अगर बस मिलता है तो रूम के लिए निकल जाएंगे, नहीं तो फिर यहीं पे रूम ले करके सोएंगे, फिर सुबह सुबह निकलेंगे। तो मैं ब्लॉग को यहीं समाप्त करता हूँ। 2 दिन का जर्नी था, हम लोग बहुत मज़ा आया, बहुत इन्जॉय किए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।